गाइस आज मैं गया था जे कम्युनिकेशन मनीष भैया के पास, तो उन्होंने मुझे ये गोल्डन वॉच गिफ्ट करे हैं। तो चलिए मैं आपको खोल के दिखाता हूँ कैसा है ये वॉच। चलिए हम शुरू करते हैं, इसे निकालते हैं, देखते हैं कैसा है। Bebé, quiero tus besos, quiere feeling por tus sentimientos. Traemos ni juntos, je vois que c'est le moteur numéro 1. Ma belle, là, tu peux compter sur moi, je te raconte pas des histoires. ये है हमारे गोल्डन वॉच, ये देख सकते हैं। और हमें इसके साथ ये है गिफ्ट कार्ड मिला है।